हेलो दोस्तों, मेरा नाम संतोष, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो सीलिंग फैन के ऊपर है। जो साउंड आता है, कर कर सर सर आवाज़ आते आते फैन रुक जाता है। तो दोस्तों, इसका जो इसमें बेरिंग का प्रॉब्लम है या फिर एक्सेल का प्रॉब्लम है, आज इस वीडियो में बताया जाएगा दोस्तों। तो वीडियो क्लास तक जरूर देखिए, और कुछ भी सवाल और सुझाव हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, ऐसे घूमते घूमते ये सर सर कर कर आवाज़ आता है और ये रुक जाता है। तो इसमें क्या प्रॉब्लम है आज देखेंगे। तो प्लीज़ वीडियो क्लास तक वॉच कीजिए और बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए, और प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट। हेलो दोस्तों, इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड वीडियो पाने के लिए हमारे SRMP टेक्निकल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो आपके पास पहले से पहुंचे। तो दोस्तों देखिए, ये बजाज कंपनी का फ़ैन है और इसमें प्रॉब्लम ये था कि इसमें कट कट का आवाज़ आता था और ये फ़ैन रुक जाता है दोस्तों। ये पार्टी ने बोला था कि ये चलते चलते बंद हो गया है और ये कुछ आवाज़ आ रहा था, बोल रहा था। तो दोस्तों, इसको मैंने चेक किया तो थोड़ा सा चला और ये रुक गया। तो चलिए दोस्तों, इसको खोल लेते हैं और इसमें क्या प्रॉब्लम है देखेंगे दोस्तों। तो दोस्तों, प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा दोस्तों, और प्लीज़ चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए वीडियो को। और दोस्तों ये वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, ठीक है। तो दोस्तों, चलिए इस बेरिंग का कैप भी खोल लेते हैं। और देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो हमारा सपाट है ये बिल्कुल सही है, कुछ भी खराबी नहीं है सपाट में। तो दोस्तों, यहाँ पे मैंने वायर, जो हमारा 3 वायर निकला था, इसी में भी खराबी था। जो थोड़ा सा एक वायर जल गया था, तो इसको रिपेयर करके मैं ठीक कर लिया, ठीक है। तो उसका वीडियो भी डालने वाला दोस्तों, तो उस वीडियो को भी वॉच कर लीजिएगा। तो दोस्तों, यहाँ पे बेरिंग का भी प्रॉब्लम है दोस्तों। बेरिंग ख़राब होने से भी ये आवाज़ें देता है। तो एक बेरिंग ख़राब है 62 का, ठीक है, ऊपर वाला बेरिंग। तो इस बेरिंग को खोल लेंगे दोस्तों। और दोस्तों, यहाँ पे खोल के हम एक सपाट की मदद से इसको खोल लेंगे। इसमें पोलर वगैरह नहीं लगते ऊपर वाला बेरिंग में। और दोस्तों, यहाँ पे पूरा जाम है बेरिंग, तो इस बेरिंग को हम रिप्लेस कर लेंगे, नया बेरिंग लगाएंगे। तो यहाँ पे बेरिंग 62 का लगाइए, ठीक है। ये ब्रांडेड बेरिंग लगाइए। यहाँ पे 80 रुपये में बेरिंग आ जाते हैं, ठीक है। तो इसको हथौड़े की मदद से इसको थोड़ा थोड़ा ठोक के इसको लगा लीजिए और इसका कैप भी इसको डाल दीजिए, ठीक है। तो और इसको ग्रीसिंग करना ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पहले से ग्रीसिंग हो गया आता है ये। तो दोस्तों, इसका कैप भी लगा लेंगे। और देखिए, ये 62 का बेरिंग बिल्कुल सही है, तो इसको थोड़ा सा ग्रीस डाल के सही कर लेंगे। और उसके बाद यहाँ पे स्प्रिंग लगा के, इसके नीचे में एक स्प्रिंग लगता है, जिसके कारण ये ऊपर को प्रेशर देके ऊपर को होता है। और दोस्तों, यहाँ पे कुछ गैप रहता है, 1 mm से कम का गैप रहता है, यानी कि 0.5 का से भी कम इसका गैप रहता है, जो हमारा स्टार्टर और रोटर के बीच में, ठीक है। तो दोस्तों, यहाँ पे जो हमारा बेरिंग का नॉट है, 3 स्क्रू है, इसी को लगा लेंगे। और दोस्तों, यहाँ पे हमारा जो कैप है, जो इसका कवर वगैरह है, सब इसको ढक लेंगे। और दोस्तों, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए दोस्तों, और प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, ठीक है। तो आपको इसको चेक करके भी दिखलाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे बेरिंग लगने के बाद यहाँ काफ़ी फ्री है। तो अभी हम इसको जो हमारा कैप है, इसको डाल देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए 4 ठो वायर निकाला हूँ मैं, क्योंकि यहाँ पे 3 ठो वायर निकला था। तो मैं इसको रिपेयर करने के बाद यहाँ पे 4 ठो वायर को डाल दिया हूँ, ठीक है दोस्तों। इसके बाद इसका स्क्रू वगैरह सब इसको लगा देंगे, जितने भी पेंच हैं। तो इसको जल्दी से टाइट कर लेते हैं, काफ़ी फ्री है। तो अभी कुछ साउंड वगैरह नहीं आ रहा है। तो दोस्तों, इसका कैपेसिटर वगैरह सब इसको टर्मिनेट करके लगा देंगे, ठीक है। तो इसको कनेक्शन करने के बाद दोस्तों, हम इसको चालू करके आपको दिखलाएंगे। और दोस्तों, यहाँ पे 4 ठो वायर है, 4 ठो वायर को कैसे कनेक्शन करते हैं, इसका वीडियो भी डालने वाला हूँ दोस्तों। तो इस वीडियो में नहीं बताया हूँ, तो इसलिए माफ़ी चाहता हूँ दोस्तों। और यहाँ पे देखिए, सभी को कनेक्शन कर लिया हूँ। तो अभी इसको कनेक्शन करने के बाद दोस्तों, यहाँ पे हम इसको चालू करके भी आपको दिखलाएंगे, ठीक है। इसका साउंड वगैरह चेक करके भी दिखलाएंगे इसमें। ठीक है, यहाँ पे सीरीज वायर को लगाएंगे यहाँ पे, और स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको पकड़ेंगे और यहाँ पे स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, हमारा फैन स्टार्ट, साउंड भी सुन सकते हैं थोड़ा थोड़ा। तो यहाँ पे जितना
कट कट का आवाज़ आ रहा था, बोल रहा था पार्टी, उस हिसाब से अच्छा चल रहा है दोस्तों। तो आज के लिए इतना है दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। खुश रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए।